आज मैं बना रही हूँ अपनी भाभी के लिए हलवा, आलू का हलवा, क्योंकि आज मेरी भाभी का फ़ास्ट है। तो मैंने यहाँ पे आलू ले लिए हैं, इलायची ले ली है, क्योंकि इलायची से बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। इलायची को बारीक अपना कूट लो, और मैं इसमें गोला भी ऐड करूँगी, क्योंकि गोला और इलायची से अच्छा टेस्ट आ जाएगा। लेकिन मैं इनको ना पहले ही थोड़ा-सा घी में गर्म होने के बाद थोड़ा-सा ना इनको फ्राई कर लूँगी, मतलब थोड़ा-सा इनको भून लूँगी मैं पहले, कि थोड़ा-सा ये जो है गोला और इलायची पहले डालूँगी, तो इसकी ना खुशबू बहुत अच्छी आएगी हलवे में। और इसको थोड़ा-सा ब्राउनिश होने देना है हमने। तो ये जैसे ब्राउनिश हो जाएगा, थोड़ा-सा गोला और ये तो ब्राउनिश हो जाएगा, तो उसके बाद हम अभी इसमें ऐड करेंगे, हम आलू ऐड करेंगे जब ये थोड़ा-सा हो जाएगा। अब जैसे हो गया तो अब हम इसमें आलू ऐड करेंगे। आलू हमने ऐड कर दिए हैं इसमें। साथ-साथ थोड़ा चलाते रहें आलू को, और ताकि ये लगे ना, क्योंकि लग जाते हैं आलू। मंदी आँच